नमस्कार दोस्तों। आज मैं आप लोग को एक पहाड़ी क्षेत्र का नेचर पेंटिंग वाटर कलर से कैसे बनता है, मैं आज उसे आपको बताऊंगा। आइए हम उस पहाड़ी क्षेत्र के सीन को कुछ ड्रॉ करते हैं। यहाँ से हम यहाँ पे कुछ हम हाउसेस को बनाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब हम इसे कलर करेंगे। कलर के लिए हम सबसे पहले स्काई को बनाएंगे। ब्लू कलर हम उसके लिए लेंगे, अल्ट्रा मेरीन ब्लू कलर। हम इस कलर को स्काई के लिए प्रयोग करेंगे। फिर हम लाइट कलर ऑरेंज कलर ले सकते हैं। लेमन येलो, उसमें हम सैप ग्रीन, हम थोड़ा ब्लू कलर लेंगे। पर्सियन ब्लू और थोड़ा रेड कलर उसमें मिक्स करेंगे। यहाँ पे सैप ग्रीन के साथ मिक्स करेंगे। अल्ट्रा मेरीन ब्लू, हाउस का ध्यान रखते हुए हम इसे बनाएंगे। येलो कलर का भी हम इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे वेरिडियन ग्रीन, उसमें हम थोड़ा रेड कलर मिला लेंगे। इसको ब्लू कलर, थोड़ा डार्क कलर बनाएंगे हम।
भी हम थोड़ा ब्लू कलर लेंगे, उसके साथ हम ब्राउन कलर, लेमन येलो कलर से मिक्स करेंगे। यहाँ पर हम डार्क कलर बनाने के लिए ब्लू और रेड उसके साथ हम येलो कलर लेंगे, येलो ऑकर कलर ले लेंगे, उसके साथ ऑरेंज कलर भी हम ले सकते हैं। यहाँ पर हम पतले ब्रश का प्रयोग करेंगे, घर के लाइट को दिखाएंगे हम। लाइट हमने इधर से लिया तो ये पार्ट हमारा डार्क हो जाएगा। ये पार्ट डार्क हो जाएगा। नेक्स्ट हम थोड़ा ब्राउन कलर और ब्लू कलर मिलाएंगे, इसको थोड़ा करके डार्क कलर को यहाँ पे हम लेंगे इस हाउस को क्लियर करने के लिए। यहाँ पे हम इसको लाइट करेंगे टोन को।
रेड और ब्लू को मिक्स करेंगे। इसके साथ हम जो एक्स्ट्रा कलर कहीं कहीं पे है उसको हम साफ ब्रश करके हटा लेंगे। कहीं कहीं पे वाटर ज़्यादा है तो उसको हम ब्रश को अच्छे से धो लेंगे और उसको हम हटा सकते हैं इस तरह से। हाउस में हम कहीं कहीं थोड़ा डार्क कलर का भी यूज़ करेंगे। ये हाउस पास में है। तो इसे हम यहाँ पे हम एक ट्री का इफेक्ट देंगे। कहीं कहीं डार्क कलर का प्रयोग करेंगे।
इसमें डार्क कलर का भी प्रयोग करना पड़ेगा। पर भी उसके साथ कहीं कहीं हमको डार्क टोन लगाना पड़ेगा। यहाँ पे अब हम ट्री को बनाएंगे। इधर भी हम ट्री बना लेंगे। यहाँ पे कहीं कहीं हम डार्क टोन देंगे। कुछ फिगर को भी हम ड्रा करेंगे रेड कलर का प्रयोग करते हुए।
इस तरह से हमारा माउंटेन एरिया का वाटर कलर पेंटिंग तैयार हो जाएगा। देख सकते हैं। अब हम पतले ब्रश से डिस्टेंस में बर्ड बनाएंगे। छोटे छोटे देख सकते हैं। इस तरह से हमारा वाटर कलर माउंटेन एरिया का पेंटिंग तैयार हो गया है। अब हम इसे लास्ट में जो पेपर है उससे निकालेंगे। किस तरह से ये सेलो टेप लगाने से हमारा एक पेंटिंग में फ्रेम तैयार होता है। आप उसको भी देखिए किस तरह से पेपर को कलर करने से पहले हम इस तरह पेपर लगा देते हैं और इस तरह से उसे निकालेंगे तो एक फ्रेम पेंटिंग जो है वो एक फ्रेम की तरह हो जाएगी और देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। आप देख सकते हैं। तो इस तरह से हमने माउंट एरिया का एक वाटर कलर पेंटिंग बनाया है। धन्यवाद दोस्तों।